दोस्तों सुबह 4 बजे की ट्रेन हो और आंख ना खुल पाने का डर हो तो सवाल आता है कि इतनी जल्दी सुबह उठाएगा कौन। और फटाफट याद आता है अलार्म। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं अलार्म से जुड़ी रोचक जानकारी। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। पहली अलार्म क्लॉक 1787 में एक अमेरिकन व्यक्ति लेवी हचिंस द्वारा क्रिएट की गई थी। हालांकि ये अलार्म क्लॉक उन्होंने अपनी जॉब टाइमिंग के लिए बनाई थी, इसलिए यह सुबह सिर्फ 4 बजे के लिए थी। 1847 में एडजस्टेबल मैकेनिकल अलार्म क्लॉक बनाने वाले पहले व्यक्ति थे फ्रांस के एंटनी रेडियर। इससे भी ज्यादा रोचक बात यह है कि इसके आविष्कार से पहले नॉकर्स अप हुआ करते थे, जो एक लंबे डंडे से खिड़की पर तब तक मारते थे जब तक कि अंदर वाला व्यक्ति उठ ना जाए। दोस्तों ऐसी रोचक जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें इस चैनल को।